अभी मैं जा रहा हूँ अपनी गाड़ी को सर्विस करने के लिए घर पे ही। तो सबसे पहले इसको धुलेंगे, ये कुछ ज़्यादा ही गंदा हो गया है। आज मैंने गाड़ी रेंज टेस्ट किया था इसलिए बहुत ही ज़्यादा गंदा हो गया है। तो सबसे पहले इसको धुलेंगे। तो मैंने अपनी गाड़ी को धो लिया अभी अच्छे से। अभी इसके पीछे वाले जो चैन है ना, ये इसमें बहुत कड़कड़ कड़कड़ आवाज़ आ रही है ये। तो इसको रिज़ॉल्व करने के लिए यहाँ से हमें खोलना पड़ेगा। खोल के पहले तो हमें चेन क्लीन करना पड़ेगा। उसके बाद मैंने ग्रीस लेके आया हूँ, वो लगाएंगे, फिर देखते हैं ये सही होता है कि नहीं। अगर सही हो जाएगा तो देख कुछ और प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही कड़कड़ कड़कड़ आवाज़ कर रहा है। इसके लिए मैं शोरूम जाने वाला था, फिर मेरे माइंड में आया कि एक बार ये भी करके देखते हैं। अगर सही हो गया तो अच्छी बात है। अभी मैंने चेन क्लीनर से क्लीन किया तो ये अभी बहुत सारा कचरा निकल रहा है इसमें से, और चेन एकदम ही क्लीन हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब इस पर अप्लाई करेंगे ये ग्रीस, जो कि चेन के लिए बेरिंग ग्रीस है। इसको हम इस पर अप्लाई करेंगे, उसके बाद देखेंगे। इस पर देखते हैं, ये देखिए कचरा, कितना ज़्यादा कचरा है इस पर ग्रीस अप्लाई करेंगे। बहुत सारा कचरा निकालने के बाद इसको अच्छे से क्लीन किया। क्लीन करने के बाद मैंने इस पर फिर ग्रीस अप्लाई किया, जो कि मैं मार्केट से लेके आया, जो 45 रुपीज़ का पड़ा मेरे को। और ये कम से कम 3 से 4 बार तो आराम से चला जाएगा। और यही अगर शोरूम में जाता है इसी काम के लिए, अगर वो लोग करते तो मिनिमम 500 से 700 रुपये चार्ज करते वो लोग। और इसमें सर्विसिंग के नाम पे कुछ और होता नहीं है, सिर्फ वो लोग गाड़ी को अच्छे से वॉश करते हैं और लुब्रिकेंट वगैरह अप्लाई करते हैं, चेन क्लीन करेंगे और बस बैटरी हेल्थ वगैरह चेक करेंगे। तो अभी मैं इसको लेके जाने वाला हूँ, क्योंकि मैंने 15,000 किलोमीटर चला लिया है और इसका 4th सर्विसिंग होने वाला है। उसका भी वीडियो जो बहुत जल्दी आएगा। मैंने अभी 3rd सर्विस जो करवाया था मैंने, उसका ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है इस पर, आप चाहे तो देख सकते हैं। और अभी ये भी 4th सर्विसिंग है जो कि मैं जाने वाला हूँ, उसका वीडियो बहुत जल्दी आएगा। तो इसको अप्लाई करने के बाद मेरा जितना भी कड़कड़ का आवाज़ आ रहा था पूरा का पूरा रिज़ॉल्व हो गया। ये होने के बाद फिर मैंने गाड़ी को अच्छे से पोंछा, क्योंकि इस पर बहुत सारे वाटर के स्पॉट्स बन जाते हैं। उसके बाद फिर मैंने इसको पॉलिश लगाया, क्योंकि इसको पॉलिश बहुत ही ज़रूरी है। अगर पॉलिश नहीं करेंगे तो इसका जितना भी फाइबर है, मैक्सिमम तो इसमें फ़ाइबर ही है, पूरा का पूरा फाइबर ही पूरा ख़राब हो जाता है, दिखने में भी बेकार दिखता है। लेकिन आप टाइम टू टाइम पॉलिश करते रहेंगे तो बहुत ही अच्छा दिखता है, एकदम शोरूम जैसा ही लगता है। अभी मैं इसको 1 साल हो गया है इसको, और मैं रेगुलर इसको वॉश करता हूँ, इसको पॉलिश करके रखता हूँ, तो एकदम पूरा का पूरा एकदम नीट एंड क्लीन रहता है। ऐसा लगता है कि शोरूम से ही आया हुआ है। फाइनली पूरा का पूरा वॉश करके क्लीन करके उसके बाद लुब्रिकेंट अप्लाई करने के बाद फिर इस पर पॉलिश किया। पॉलिश करने के बाद जो लुक आ रहा है ना, बहुत ही अमेजिंग, ऐसा लग रहा है अभी शोरूम से ही लेके आए हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, प्यारा कलर है इसका।
और ये काफ़ी नीट एंड क्लीन रहता है अगर आप इसको अच्छे से रखेंगे तो। अदरवाइज़ जो नहीं रखता है उसका तो कबाड़ भी हो जाता है 6 महीने में ही। लेकिन मेरा 1 साल हो गया लेकिन अभी तक नहीं लगता है। लोग पूछते हैं कब लिया करके, लेकिन ये मेरे को 1 साल से ऊपर हो गया और गाड़ी एकदम पूरा न्यू कंडीशन में है अभी तक। अगर आप भी और वीडियो देखना चाहते हैं इसी टॉपिक पर रिलेटेड तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।